जोड़ों के दर्द के लिए, कमर के दर्द के लिए, जो हड्डियों में जो दर्द शुरू होता है, जोड़ों के और कमर के दर्द जिस्म भी के फूलता लिए है। अलसी और मेथी दाना मिला के पीस के रख लो, आधी आधी चमची सुबह शाम। खवातीन में तो सब खवातीन हो मर्द हो, कोई नहीं, बेहतरीन दवा है जोड़ों के दर्द की। अलसी और फौरन मेथी, काबू नहीं करती, लेकिन 2-4 दिन में कंट्रोल होने लगता है, और मुकम्मल सेहत के लिए अलसी और मेथी मेथी दाना। अच्छा, एक मजे की बात यह है कि इसके 3 फायदे बहुत मुसल्लम हैं। एक फायदा इसका यह है थोड़ा सा पीछे, कि ये बांझपन को दूर करता है, सुबह चाहे औरत में हो चाहे मर्द में। अच्छा, दूसरा फायदा जोड़ों की तकलीफ को दूर करता है और बादी को छांटता है, ऐसा नहीं लगता। और तीसरा फायदा इसका ये है कि ये कमर के मोहरों में और जोड़ों में जो गैप आ जाता जी, है, जी, जी। उसकी गैप को दूर करता है, उसमें लोहा पैदा करके उसको भरता है। नुस्खा दोबारा इरशाद फरमा दें। मेथी दाना जी और अलसी सही, हम वजन हम बस इसलिए और पुरानी से पुरानी खांसी को दूर कर देता है। सुभान अल्लाह। दमे के मरीजों के लिए बेहतरीन है। खुराक कितनी मियाँ? हाँ, एलर्जी है। खुराक कितनी? अगर शुगर का मरीज नहीं है तो चीनी साथ में मिश्री मिला ले थोड़ी सी, और शुगर का मरीज हो तो इसको ऐसे ही इस्तेमाल करे, शुगर के मरीज में बड़ा मुफीद है। मैं खुराक कितनी लेगा? एक चमची है, नहीं 1 चमची खुराक के कैप्सूल में कहाँ आएगा? शहद डाल के माजून बना सकते हो, जिसको शुगर ना हो उसके लिए।